जयसूल जी आपके फरमाइश पर बहुत ही प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को किसी ने नाम का रिंगटोन या शायरी सुनना है तो नाम लिखे कमेंट करें। तो चलिए सुनाते हैं। एमडी जयसूल जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है, आप कहाँ हैं? कृपया करके बात कर लें, वरना आपके चाहने वाले आपसे नाराज हो सकते हैं। एमडी जयसूल, कृपया ध्यान दें, आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ पिक अप द फ़ोन, बात कर ले जल्दी से।